अस्सलाम वालेकुम प्रधानों के हाल चाल है, ठीक हो सारे, सेहत भी कैसी है। आज जनाब असीं आए हैं मच्छी के शिकार ते अज अनीस दे फार्म ते आए हैं। अनीस साहब पिछे जनाब अपना जाल शल सीधे कर रहे हैं तो अज मच्छी का शिकार खेडांगे तो पूरी वीडियो तकना जनाब, मज़ा आएगा इंशाल्लाह। तुहानू तलाह ने पिछे देख सकते हो, बहुत ज़बरदस्त इत्थों मच्छी कढ़नी है अज अनीस ने। तो एक अच्छी वीडियो तुहानू तकने नू मिलेगी। अज ज़हीर साहब मेरे नाल नहीं है, मैं कल्ला ही आया इधर क्योंकि ज़हीर साहब मछली का शिकार पसंद नहीं करते इस वजह तो चलो तकने हूँ के करते हैं कि जाल शल सीधा कर रहे हैं तो इस तो बाद इन्होंने जनाब अपना तलाऽ दे विच ढलना है तो मच्छी शछी का कुछ शिकार करेंगे। उम्मीद है मच्छी ज़्यादा निकलेगी क्योंकि इतने मना के हिसाब से मच्छी है तो अच्छी अच्छी नस्ल भी है, सिल्वर भी है, ग्रास भी है, तो रहू भी है और काफ़ी सारिया नस्लां देखांगे। मच्छी जिसे निकलेगी तो फिर केड़ी केड़ी मच्छी है इत्थे जी। तो अभी दोस्तों जाल साफ करके सीधी किए जा रहे हैं, वो रख लेंगे। अभी थोड़ी सी जाल की वीडियो बना लेना। थोड़ा जा ना रह गया, थोड़ा अपना गाना लाने मानो दे मारेगी कैमरा। ये मानो भी आ गई है जी इधर। हूँ नहीं दस दो तुसीं केड़ी केड़ी मच्छी फड़ोगे अज? अच्छा अच्छा, तो क्या समझते हो कितनी को मच्छी निकल आएगी अज? अच्छा 15 मन में निकल सकती है। ठीक ठीक ठीक। पानी तो बाबा ठंडा हो गया जी। अच्छा अच्छा, बिल्कुल। तो सारे अपने मंजिल की तरफ बस थोड़ी देर बाद मामा जी ये क्या कर रहे हो? बांधा ला रहे हो? इसका वजह क्यों है, क्यों ला रहे हो कि मच्छी नसे ना? ठीक ठीक ठीक। ये दोस्तों बांधा ला रहे हैं, बांधा यानी कि रुकावट ला रहे हैं। ये मच्छी दूसरे तलाक में ऊपरले तलाक में देख सकते हैं। एक तरीका होता मच्छी में उसमें देसी तरीका असं जा रहे हैं जनाब। अनीस तो मैं तलाव वाली चलो तलाब की दूसरी तरफ तो जनाब असीं जाल मार के लिया सारी कार्रवाई दोस्तों दिखावांगे कि तरीका कार है, कितने बंदे होंगे हैं जनाब इस तरीके नाल जाल लैके आते हैं ताकि तुहानू पता चले मच्छी खानी कितनी सौखी है तो पकड़नी कितनी औखी है। क्यों जी नीस साहब?
ठंडा पानी। शायद तुम दुकाना पर जाके कहते हो भाजी थोड़ा सस्ती कर दो। बिल्कुल जी इसी तरह। अक्सर तुम तालाब देखे होने न, सारे तालाब थोड़े मुख्तलिफ ने। ये देखें जी हमारा एक शिकारी तो ज़ख्मी हो गया है, लेट गया लगता है, इसको कांटा लगा है। भाईजान क्या हुआ है आपको? कुछ भी नहीं हुआ। अच्छा वैसे लेटे हुए हैं, धूप लगवा रहे हैं। ये जी दिखाएं जी। बड़ी है कोई नहीं वाली है तो यार बड़ी है, बड़ी वाली है, बड़ी है। हाँ जी प्रधानो जाल लैके जा रहे हैं जी। जवान देख सकते हो ये साइड तो शुरू होंगे, पूरे तलाब जनाब जाल लैके जाएंगे। तो उस तो बाद दूसरी साइड पे देखने हैं जी कि कुछ होंगे अगले क्लिप। चाचे ना इंटरव्यू लिया जी अजय जरा विच बढ़न ना फिर इन्हों का मुकम्मल इंटरव्यू। अजय जरा बिजी ना ये ना गल्लां करदे जाल हाथ छोड़ दो। भी याद रखे आज तो बड़ा शौक है बोलने का। चाहिए जी तोड़ तक जाल लैके जा सन जवान। अगर आप दसो ना थोड़ा जा चाचे जी बिजी थोड़ा जा जी जाल फड़ा रहे हैं उधर जवाना। देख सकते हो जी समी तू अच्छा तू नाल तराई जानी है असा क्योंकि कट घेरने ना चाचा। चाचे दी पानी च हो गए जी पुरानियां हड्डियां ते ठंडा पानी। गर्म है ठीक है। चलो शुरू हुआ ना मैं भी विचार रहा हूँ। अच्छा हाँ जी प्रधानो पहली सावल जनाब अजय जाल सीधा ही कर रहे सन तो पहली सावल हाथ आ गई है नीस दे। देख सकते हो कितनी ताकतवर मच्छी है, सब तो महंगी तो सब तो ताकतवर। क्यों जी भाजी इसी तरह ही है, ताकतवर भी ज़्यादा तो महंगी भी ज़्यादा। कारी भाई भी कह रहे हैं जनाब ताकतवर भी ज़्यादा है तो महंगी भी ज़्यादा। भाई जी तजर्बा तो है ना थोड़ा फिर जा अनीस लैके आ रहे हैं मच्छी माशाल्लाह जी माशाल्लाह बड़े ध्यान नाल। ये थोड़ी करो अनीस दी की करिए वे साडा भरा है निक्का सी नहीं लोगों ने भी तकना रासन अनीस की इज्जत ही कोई नहीं जनाब। देखो ना माशाल्लाह जबरदस्त अनीस ये बाहर लैके आना लोगों ने भी तकानी है। आ जा बाहर सावल दी चेक कराओ थोड़ा रंग रूप मच्छी दी जनाब कद काठ मच्छी का कलर देखो जी जबरदस्त है जवानों। सावल मच्छी सोल भी कहते हैं इंग्लिश का नाम मैनू नहीं पता। देखो ये जनाब मार्केट के अगर तुम लैन जाओ तो 1200 to 1400 रुपये किलो मिलेगी। अगर तुम फ्राई करवाओगे तो
1600 रुपये किलो तक भी मिलती है फ्राई करके। हाँ जी प्रधानो सामने क्या मच्छी है जी, ज़बरदस्त मच्छियाँ ने बहुत ज़्यादा। आज मैं उर्दू इस वजह तो ना बोल रहा कि काफ़ी दोस्त कहते हैं कि पंजाबी ठीक है, पंजाबी ही रखा करो, स्वाद आता थोड़ा जहा वेखण थोड़ी जी अपना लैंदे चढ़ते पंजाब वाले भी कहते हैं पंजाबी बोलिया करो वीरे, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਪਏ ਹਾਂ। ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇਗੀ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖੋ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਜਾਰੀ ਰੱਖੇ ਤੇ ਲਓ ਜੀ ਫਰਾਈ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਜੀ मछलियां तुम देख रहे हो एक जगह से इकट्ठियां हो रही हैं, जवान भी नेड़े पहुंच आए हैं। मछलियां को नसने का राह ढूंढ रही हैं पर इन्हें नसन नहीं देना, इन्होंने कुछ जहने में जिन्हें नस गई किसी तरीके इन्हें कोई ट्रिक लाई है तो पुछांगे उन्होंने बाद ट्रिक लाई है। जनाब कनीस काम कर रहा था लगातार, जवान खुश ना जी। मैंने दोनों की रंग लाया ये काफ़ी सारी मछली उन्होंने जवान काबू कर ली है। छोटा तो जवान ही है जनाब, कोई लोग शौकी आए हैं चाचे जी ने जनाब सुबह कारी हाँ जी जवान है बिल्कुल ही नेड़े पहुँच रहे हैं जी अपने मंजिल दे। मछली नसने की कोशिश कर रहे हैं, काफ़ी बड़ी मछली है जनाब। भाई दिन जाल बाहर कट सकते हाल या इतों ही मच्छी त्रोड़िया मच्छी काफ़ी ज़्यादा जाल चुकने भी नहीं नामुना शिकारी है मेरा जनाब बहुत ही शौक रखता बहुत अच्छे मगर लगे जनाब चाचे नियाज ने बुजुर्ग शिकारी ने तक लो
घंटे 2 हो गए पानी दे विच इन्हां नूं। मेहनत की उन्होंने पुरानियां खुराकां खाधियां, अज वो खुराकां कम आ रही। अजकल का जवान जनाब मिनट नहीं काट सकता। क्यों लाला जी? तक लो सेहत तक होते जनाब माशाल्लाह कम है जनाब। सावल कितनी पावरफुल मच्छी है जनाब, हाथ में नहीं आ। देखने अनीस पकड़ता या नहीं जनाब। दो प्यो पुत्र ए लो जी, अनीस ने पकड़ लिया जी सावल। अनीस कितनी कोई होनी है? किलो 1.5 दी है, किलो 1.5। कीमती मच्छी है, इन्होंने लदा रखा है। बाकी मछलियाँ पाई हैं लदा पकड़ के हाँ जी प्रधानों मच्छी आनी शुरू हो गई जी। बड़ा सिल्वर काफी नस्लों की मछलियाँ रहू है जी। कितने तरोड़े आए ने जी? अजय 2 तरोड़े साथ में जी, 2 तरोड़े की मच्छी है तो काफ़ी निकलने के बाद। हाँ जी प्रधान जनाब तरोड़ा पार के मच्छी कवर करो जी, कवर पार्टी आ जाए। जनाब हाथ ठीक होंगे क्योंकि अगर इधर मच्छी लै गया मच्छी सारी जाल